ইহঁতে কি কৰে লেখানৰ পৰা এক বাছ উঠাই লৈ আনিব, নামচাইৰ পৰা উঠাই লৈ আনিব, বিয়ঙৰ পৰা উঠাই লৈ আনিব আৰু কি ক'ব এইটো বৰডুমচাৰ মানুহ ইমান চাপোৰ্টাৰ আছে চাপ বুলি ক'ব। মিছা কথা। আপুনি আমাৰ বৰডুমচা মানুহ চিনি নাপায় নেকি আপুনি? হা আজি আপুনি আমাৰ বৰডুমচা ইউথ যিমান আছে আপুনি চাই পোৱা নাই নেকি? হা আমাৰ লিডাৰকেইটা কিমান আছে আমাৰ ইনকামিং ছাপৰ্টত আপুনি চিনি নাপায় নেকি? আপুনি এজ এ মাছ লিডাৰ হয় তেনে আপুনি ডেভেলপমেণ্টৰ কথা ক'ব লাগে। আপুনি আমাৰ এগেইনষ্টত কেলে কৈছে? আপুনি কিন্তু আদিবাসী হয়, আমাৰ एगेंस्ट केले खबर अपनी बरडुमसा आदिवासी जितना है हम लोग सब एकजुट हुआ है, इसलिए अभी हम लोग के बारे में डायरेक्ट में कितना उल्टा पुल्टा बात बोल रहा है। क्या नामसाई से ले गया, पीएम से ले गया, वो क्या बात है कि हम लोग नहीं पहचानते अर्जुन और गोवाला और जीवन खड़िया। हम लोग सही रास्ता में जा रहे हैं, अगर जीतेगा तो हम लोग का ही होगा, हारेगा तो आप लोग का ही होगा। जब आज हमने के बीच में के जन पॉलिटिशियन हमने के आदिवासी सीनियर पब्लिक लीडर से सुनने को मिला थे कि आज उमर झूठा बदनाम और झूठा प्रचार डाइंग में जाके करो थे और उमर के नाम लगे। एक तो है हमने के आदिवासी जाने माने एक लीडर है अर्जुन मुड़ा जो बोल के गोटाई घूर चला थे कि हमने बरडुमसा से वहाँ इतना दिन हमने रह ली, फिर भी हमने क्या बोला थे कि हमने लेकान के लगी आसाम के लगी। तो ये सब बात मन हमने के राज्य ब्याह पाते हमने के जितना भी आज बरडुमसा में आदिवासी हैं राइज हैं वो मन ब्याह पाते कारण हमने की आदिवासी पॉपुलेशन बहुत है, हमने के वोटर्स भी बहुत है। हमने की कारण से हुआ के आदिवासी हुआ के बेले कॉन्स्टिट्यूंसी के आदिवासी के लेके जाबो ये कोनो क्वेश्चन कोनो उठेला भी नहीं। तो आज मैं बोले ले चाहो ना इधर प्योरली एक वोट बैंक पॉलिसी वो खेले को जो थे इधर एखन के नहीं लगे, लेकिन ये बार बार गेले के इलेक्शन में भी ये इलेक्शन में भी यह तरीका अपनाते झूठ बोल के पब्लिक के ठाको थे और ठाक के आज के हमको कुछ डेवलपमेंट कुछ हमने नहीं देख पाती। तो मैं रिक्वेस्ट करे चाहो ना कि ऐसा झूठा डायो में भी नहीं फैलाओ, बरडुमसा के बाद डायो में नहीं फैलाओ और डायो के बाद हमने बरडुमसा में नहीं फैलाओ बोल के मैं सबके जागृति करे चाहो ना और अपने मन भी ये बार रिजल्ट से थोड़ा ध्यान रखबा और होशियार रखबा। मैं इतना बोल के मोदी के समय जोहार जनाऊं। आमार बरडुमसा समष्टिर मानुह एहतर तात गई पिने बा आमार मानुह एहतर मानुह आमार यात आहि जी भुवा बातरी प्रचार करिसे हेइटु बंध करक। तार बारे मैं ताके रिक्वेस्ट करिছো, कियनो रिक्वेस्ट करिছো तेखेते एजन सिनियर होৱাৰ কাৰণে তেখেতে रिक्वेस्ट करिছো ভালদৰে। সেই কাৰণে মই নহয় আমাৰ গোটেই সমাজৰ মানুহ দুখিত এই ভুৱা প্ৰচাৰ যাতে আগুৱাই এনেকুৱা কাম নকৰে ইমানে কৈ মই সামৰণি মাৰিছো। जो हम लोग का रूलिंग गवर्नमेंट का जो आकर लोग है ना वो लोग हम लोग का बहुत उल्टा पुल्टा कर रहा है। किस लिए कर रहा है? हम लोग का आदिवासी को इधर उधर नचा रहा है, वो तो हम लोग को पसंद नहीं है। अभी देखो 5 साल बीतने वाला हो गया, 5 साल बीतने वाला हो गया, फिर भी हम लोग का आदिवासी को क्या डेवलप किया है? अर्जुन मुड़ा गोवाला पूर्ण गोवाला और ये जीवन खड़िया क्या डेवलप किया? हम लोग को कुछ भी डेवलप नहीं किया है। इसलिए हम लोग का मन में बहुत दुखी है। हम लोग जितना बरडुमसा आदिवासी जितना है हम लोग सब एकजुट हुआ है, इसलिए अभी हम लोग के बारे में डायरेक्ट में कितना उल्टा पुल्टा बात बोल रहा है। क्या नामसाई से ले गया, पीएम से ले गया, वो क्या बात है कि हम लोग नहीं पहचानते अर्जुन और गोवाला और जीवन खड़िया। हम लोग तो सही में हम लोग गया है, हम लोग का कितना यहाँ से हम लोग गाड़ी में गया है, हम लोग का गाड़ी का नंबर भी अभी हम लोग दे सकता है, हम लोग का क्लियरली आदमी का नाम भी दे सकता है। ऐसा हम लोग को उल्टा पुल्टा हमको अच्छा नहीं लगता है। हम लोग क्या अर्जुन को हम लोग डेवलप नहीं किया है, उसको भी हम लोग खुद काम किया है। उसके लिए हम सुबह सुबह उठ के थाना में कोर्ट में किया है, फिर भी ऐसे क्यों कर रहा है हम लोग आदिवासी को? है हम लोग का आदिवासी के लिए डेवलप है। हम लोग का कुमुंग पत्थर का क्या डेवलप किया है? बरडुमसा के कहाँ डेवलप किया? वो लोग दिखाना है उन लोग को, हम लोग को सब नहीं दिखा के हम लोग अभी आदिवासी लोग को भरमा रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए। करना है तो एकदम सीधा सीधी करिए, प्रेम से करो। हम लोग भी तू लोग के साथ में हम लोग जाएगा। हम लोग क्यों आज ब्लैक इनकमिंग के साथ में है? उन लोग को तो मालूम होना चाहिए ना, क्यों नहीं किया है? वो लोग हम लोग के साथ में लोग आना चाहिए। उन लोग डेवलप करने नहीं सका तो हम लोग भी लोग डेवलप किया था, हम लोग उन लोग के साथ में जाना था, क्यों नहीं किया है वो लोग? इसलिए हम लोग का मन में बहुत दुखी है। हम लोग ऐसा उल्टा पुल्टा मत बोलिए, हम लोग सही रास्ता में जा रहे हैं। अगर जीतेगा तो हम लोग का ही होगा, हारेगा तो आप लोग का ही होगा। उतना बोल के हम नमस्कार।
उठाता नहीं, लेकिन हमने बस से हमने यहाँ हमने राजानगर से हमने उठ के जाए सभी कोई, और एक आदमी हमने के जे बाहर के नहीं रहे। और अर्जुन जे बोलो थे जे लेकांग साइन है का, नामसाई साइन है का, आसाम पियोंग साइन है, कहाँ साइन है, ये बात झूठा लगे मतलब माने जे एकदम गलती लगे। हमने तो सबके चिन्हला, अर्जुन भी हमने जाने ला, मैं तो मकान सोहन गोला लगी वो भी जानला मुके, किंतु वही बात गलत लगे, गलत के कारण से मुके भी दुख है जो हमने आहन हिया जो हमने लीडर सब आहन हमने सबके दुख पाथी खातिर ये बात गलत लगे, गलत नहीं हक लगी। 5 बছর এখন बीत गए, बीते गए, 1-2 महीना बाकी है। तो वो टाइम में आई के देखे रहे एन है हम वहाँ बस्ती में आके की बोल के कैंपिंग करबी, अर्जुन सर और पूर्ण हमने गोला सर और हमने खड़िया सर हमने की बोल के हमने बस्ती में कैंपिंग करी, तो हमने भी देखो ये की वस्तु हमने मकान में दिले, तो हमने देखो तब जाके यहाँ कैंपिंग करे पारी सर हमने के ना नहीं पारी हम बस्ती में मकान में ढुके हमने अर्जुन सर के नहीं लगी। हम डायरेक्ट बात बोलती मैं मके बे बोले पाक अर्जुन सर पूर्ण गोला सर हमने के मैं अतरे बोल के मैं नमस्कार जना था। प्रथमत आमार जिमान मीडिया पार्सन आछे सबके धन्यवाद। आज एक दो कथा कबले मौका पाइছো। मैं आज काली जोवाकाली जोंटो आमी दायनत कथा शुनिलो अर्जुन सारे जोंटो कइसे मीडिया पार्सनते एइटो आमी बिल्कुल ভাল नापाय। आपुनी आमार बरडुमसा मानुह चिनि नापाय नेকি आपुनी? हाँ আজি आपुनी आमार बरडुमसा यूथ किमान आछे आपुनी चाइ पोৱা নাই नेকি? हाँ आमार लिडार किटा किमान आछे आमार निकामिंग सापोर्टत आपुनी चिनि नापाय नेকি? आपुनी जे कइसे लेकांगर হয় नामफायर হৈছে आपुनी चिनि नापाय नेকি? आपुनी एज ए मास लिडार হয় तेने आपुनी डेभलपमेन्टर कथा कब लागे। आपुनी आमार एगेन्स्टत केले कइसे? आपुनी भी आदिवासी হয় आमार एगेन्स्टत केले कब आपुनी? আজি आपुनी डेभलपमेन्ट कथा कब लागे। मैं কৈছো आपनाक आमार खाउजी पथारत आपुनी जे কৈছিলে 2021 आमी শুনিছো 2 तला स्कूल बिल्डिंग आमार ताते प्रपोजलते पास होइছে। এই স্কুলত কত গল স্কুলটো? আজি आपुनी দেখাব লাগে কত গল এই স্কুল। আজি आमार गाँव आपुनी সোমাব নোৱাৰে। আজি আমি কৈছো आमार खाउजी राइजे কৈছে এইটো স্কুল কেলে নাই आमार गाँवत। हाँ আজি आपुनी কৈছে যে नामसायर मानुह লৈ আহে, लेकांगर मानुह লৈ আহে। आपुनी गाड़ी नम्बर कওকচোন কোনটো গাড়ীতে গৈছে, आपुनी प्रूफ দেখাওকচোন কোনটো গাড়ীতে গৈছে, কোনটো মানুহ আছে लेकांगर কওকচোন। आपुनी বিলাক इमान कय। हाँ इस बार हमारे इस बरडुमसा और डायन में सिर्फ निक कमिंग ही जीतेगा और कोई एमएलए को हम लोग नहीं जिताएगा। ये हम लोग का विश्वास है। जब तक हम लोग का दम है तब तक हम लोग निक कमिंग का साथ है। आदिवासी हि एकता करिब पारा नाइ, हेकाने आज दायनते जाई हिंसा कथा कइसे। तो हेकाने आमी रिक्वेस्ट आछे जे हि मिसा पलिटिक्स नाइ करक। आज आदिवासी कारणे हि लिडार है जदि हि सोसाइटी कारणे कथा पातक, डेभलपमेंट कारणे कथा पातक। हि नाजाने नेকি आमार चिनि नापाय नेকি? जो अर्जुन मुंडा जे आमार एइटो उचामार मानुहकेइटाक चिनि नापाय। যদি হি চিনি নাপায় হি লিডাৰ নহয়, ইয়াৰে নহয় মানুহটো, হি ইয়াৰ ঝাৰখণ্ডৰ নহয়, হি হি পাকিস্তানৰ পৰা আহি ইয়াতে এইবিলাক কথাবিলাক উল্টাবিলাক কৰি আছে নহয় জানো? তেতিয়াহ'লে আমাৰ চিনি নাপায় হি কেনেকৈ আমাৰ পাব্লিক লিডাৰ হৈছে বা আমি তেওঁক ৰেছপেক্ট কৰিম? আদিবাসীৰ বিষয় লৈ ইহঁতি ভাবিলে কোনেও লিডাৰ বুলি এতিয়াও কোনে লিডাৰ বুলি ভাবিব যদি আদিবাসীক যদি নাচায়। এইবিলাক যিবিলাক নেকি পিছপৰা আদিবাসী ৰাইজে যিটো অৰুণাচলত যিবিলাকে বসবাস কৰি আছে, এইবিলাক যিমানে দুখ কষ্ট ভুগি আছে এইবিলাকৰ কাৰণে চাব লাগিছিলে। কিন্তু 5 বছৰ আজি পাৰ হৈ গ'ল। আজি কি কৰিছে অৰ্জুন গোৱালা আৰু খাৰিয়াই? তো এইটো কাৰণে আমি যথেষ্ট তেওঁবিলাক যে গীত গাবলৈ আমি আমাৰ ফালৰ পৰা আমি ইহঁতক বাধা কৰিছো। আমাৰ লগত যাতে যেনেকৈ হওক আমি নিকামিন আমি এতিয়া সাপোৰ্ট আছো। আমি গোটেই আমার বৰডুমছা সার্কুল এরিয়ার যিমানে আদিবাসী রাইজে আমি একটা ইউনিট হয়ে আছো। কিন্তু আমি এই আগন্তুক আহি থকা 2024 আমি জিকিবলৈ আমি সক্ষম আছো। তো এইটো কাৰণে আমি বিশেষকৈ আমি তেওঁবিলাকক অনুৰোধ কৰিছো এইবিলাক জিতি গাবলৈ কাৰণে আমাৰ ফালৰ পৰা তেওঁবিলাকক বাধা কৰিছো। আৰু নিশ্চয় আপুনি নিশ্চয় দেখিছে অসমৰ মানুহ বা লেকাঙৰ মানুহ বা পিয়ৰ মানুহ হলে আপোনাক নিজে নিশ্চয় আপুনি আমাক দেখাব লাগিব। আর যিবিলাক গাঁও ডেভেলপবিলাক যদি আপুনি কৰিলে আপোনাক আমি লিডার স্বরূপে মানিব আছিলে। কিন্তু আজি আপুনি লিডার নহয়, আপুনি একজন পরচর্চাকারীহে হয়। নমস্কাৰ মিডিয়া পাৰ্সন, আমাৰ নমস্কাৰ জনাইছো। আপোনালোকে আজি আহি আমাৰ প্ৰেছ ব্ৰিফিংতে উপস্থিত হোৱাৰ কাৰণে বিশেষ কৰি আজি আমি
ইয়াত এইটো কাৰণে জমা হোৱা হৈছে। আজি আপোনালোকে নিশ্চয় দেখিছে আমাৰ মাজত বহুত বিভিন্ন আমাৰ বৰডুমচা চাৰ্কলৰ যিমান গাঁও আছে সব গাঁৱৰ পৰা 2জন 3জন কৰি আহি উপস্থিত আছে। কাৰণ কেলে যোৱাকালি যিটো নেকি আমাৰ ডায়ুনত অৰ্জুন মুৰা তেখেতে যিটো স্পিচ দিছে আমাৰ আদিবাসী বিষয় লৈ কিনি সেইটো কথা লৈ কিনি সবে দুখ পাই আছে আৰু এইটো কাৰণে সবে ধিকাৰ জনাই আছে যে তেওঁ কেলে ইমান মিছা কথা কৈ আছে। আপোনালোকে নিশ্চয় দেখিছে যোৱাকালি যিটো ভিডিঅ' ভাইৰেল হৈছে তেওঁ কৈছে যে কি যিমানে বৰডুমচাৰ পৰা অহা মানুহবিলাক ডায়ুন নামচাই লেকাং কিছুমান অসমৰ বুলি তেখেতে কৈ আছে, কিন্তু এইটো পুৰি মিছা কথা। যদি তেওঁৰ লগত প্ৰমাণ আছে তো আমি জনাইছো তেওঁ দেখাই দিয়ক আমাক কোনটো অসমৰ মানুহ আছিলে। আজি তেওঁ নিজেই বৰডুমচাৰ হয় আৰু বৰডুমচাৰ মানুহ সি চিনি পোৱা নাই। সেইটো কাৰণে আমি দুখী হৈছো যিটো মিছা কথা কোৱাৰ কাৰণে। যদি সঁচা তেওঁ পলিটিচিয়ান লিডাৰ হয় তো সঁচা কথা তেওঁ কওক, কিয় তেওঁ আজি মিছা কথা ক'বলগীয়া হৈছে। আজি যদি তেওঁ ইমানে ডেভেলপ কৰিছে তো কিমান আদিবাসী মানুহক CGIC দিছে ডিক্লেয়াৰ কৰি কওক, কিমান মানুহক ৰাচন কাৰ্ড বনাইছে ডিক্লেয়াৰ কৰি কৈ দিয়ক, কিমান মানুহক জব কাৰ্ড বনাইছে সেইটো দেখাই দিয়ক। আমাৰ আদিবাসীক ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ আমি বিচৰাই নাই, সৰু সৰুটো আমি বিচাৰিছো, কিন্তু সৰু সৰু আজি দিব পৰা নাই। হেঁতি লাষ্টত গৈ কিনি হেঁতি য'ত মিছা কথা বুকি আছে। আজিকালি আমাৰ আদিবাসী মানুহ গম পালে তাৰ যিটো মিছা কথা কৈছে আৰু সেই মিছা কথাত কেতিয়াও আজিকালি নুভুলাব। তেওঁক আমি ধিকাৰ জনাইছো আমাৰ আদিবাসী সমাজ হৈ যে যি মিছা কথা কৈ আছে আৰু মিছা কথা নকওক। তেওঁবিলাকে যেনেকা মিছা কথা কৈ আছে কিছুমান আগত আপোনালোকে নিশ্চয় শুনিলে যে ক'ত ক'ত কি কৰিছো ক'ত কি দিম বুলি, কিন্তু আজিলৈকে একো দিয়া নাই। সেইটো কাৰণে আদিবাসী ৰাইজ এইবাৰ একমুঠ হৈ আছে। ডাইনৰ ৰাইজক কৈছে যাই কিনি যে আদিবাসীখিনি এনে কৈ আছে বুলি, কিন্তু ডাইনৰ ৰাইজকো আমি জনাইছো অৰ্জুন মুৰা যিটো স্পিচ তাত দিছে সেইটো মিছা স্পিচ দি আছে। আপোনালোকে নিজে আহি কিনি চাওক আদিবাসী 80% পৰা বেছি নিকামিং লগত আছে। সেইটো কাৰণে ৰাইজ মই অনুৰোধ জনাইছো ডাইনৰ ৰাইজক অৰ্জুন মুৰা যাই যিবিলাক মিছা আখ্যান যিবিলাক মিছা কথা কৈ আছে সেই মিছা কথাত আপোনালোকে নেযাব, নহলে তেওঁবিলাক আজি যি মিছা কথা কৈ আছে আজি যিবিলাক আমাৰ বৰডুমচাৰ ডেভেলপমেণ্ট ক্ষেত্ৰত যি আছে আপোনালোকে নিজে দেখি আছে কি কৰি আছে সিহঁতি। যদি আদিবাসীৰ লিডাৰ হয় আদিবাসী ভিলেজবিলাক যাই কিনি আদিবাসী গাঁওবিলাক যাই কিনি সেই ডেভেলপ কৰিব লাগিছিলে, কেলে কৰিব পৰা নাই। আজি সিহঁতি কৰিব নোৱাৰা দেখত লাষ্টত কৈ আছে মিছা কথা, আৰু সেই মিছা কথা বেছি দিন নচলে। 2024 চনত সেই মিছা খতম হ'ব। আমি বৰডুমচা আদিবাসী ৰাইজ হৈ কিনি এটা আদিবাসী লিডাৰ হৈ কিনি জনাই আছো। ধন্যবাদ মিডিয়া পাৰ্চনক যে আপোনালোকে আহি উপস্থিত হৈ আমাৰ যি সমূহ স্পিচ লৈ দিয়াৰ কাৰণে। নমস্কাৰ।